क्या आपने कभी सोचा अगर कोई इंसान 11 दिन तक बिल्कुल नहीं सोए तो क्या हो? सिर्फ 24 घंटे की नींद की कमी के बाद आपका दिमाग धीरे धीरे स्लो होने लगता है और ध्यान लगाना मुश्किल हो जाता है। 48 घंटे बाद आंखों के सामने चीजें धुंधली दिखने लगती है और शरीर बहुत कमजोर महसूस करता है। लेकिन असली डर तो 3 से 5 दिन बाद शुरू होता है। इंसान को ऐसी चीजें दिखाई देने लगती हैं जो असल में होती ही नहीं। इसे कहते हैं ल्यूसिनेशन। और अगर कोई 10 या 11 दिन तक नहीं सोए तो शरीर के कई अंग ठीक से काम करना बंद कर सकते हैं और जान को भी खतरा हो सकता है। इसीलिए डॉक्टर कहते हैं हर इंसान को रोज कम से कम 7 से 8 घंटे की नींद जरूर लेनी चाहिए। अब कमेंट में बताओ आप रोज कितने घंटे सोते हो, और ऐसे ही खतरनाक और मजेदार फैक्ट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो।